विद मी, ये अमेरिका से आए हैं और ये हिंदी नहीं जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया, ये ऑस्ट्रेलिया सुनो, ऑस्ट्रेलिया से आए हैं, इन्हें हिंदी नहीं आती, इन्हें इंग्लिश में बात करता हूँ मैं। तो ये हमारे साथ मैम चल रही हैं, इनका नाम ये है, मैम योर नेम? नविता मैम है। ये हमारी जो रिकॉर्डिंग है ये टीवी पे भी जा रही है, टीवी पे भी जा रही है, मीडिया पे भी जा रही है। चाची रुको, अभी ठीक नहीं है, अभी रुको चाची। तो जो है यू सी द डू एंड एंजॉय। थैंक यू। भालू भैया, हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और मैं आज आपको घुमाने वाली हूँ दिल्ली के ज़ू में। ये जो है वो ज़ू का मेन एंट्रेंस एरिया है और पहले जो है वो आपको टिकट्स ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मिल जाती थी, बट अभी कुछ टाइम से आपको टिकट्स केवल ऑनलाइन ही अवेलेबल होंगी। जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपको एक बोर्ड मिलेगा जहाँ पे आपको ऑनलाइन टिकट्स कैसे बुक करनी है, सारी डिटेल्स वहाँ पर अवेलेबल हैं। आप और इजीली ऑनलाइन टिकट्स जो हैं वो आप बुक कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ज़ू में हमें क्या क्या देखने के लिए मिलेगा। स्वीट नंबर 9 और ये स्वीट नंबर 15 हिप्पो स्वीट नंबर 15 11 रेप्टाइल हाउस क्लोज ओपन इन अप्रैल या नहीं अभी जो सुनती रहो ये माई गेस्ट। अच्छा रुको 2 मिनट माई गेस्ट विद मी, ये अमेरिका से आए हैं और ये हिंदी नहीं जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया सुनो, ऑस्ट्रेलिया से आए हैं, इन्हें हिंदी नहीं आती, इन्हें इंग्लिश में बात करता हूँ मैं। तो ये हमारे साथ मैम चल रही हैं, इनका नाम ये है, मैम योर नेम? नविता।
जाओ राइनो और गए अंदर भालू भी है, भालू के वापस आना। भालू, भालू भैया।